बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सर्दी की आमद है और सर्दियों में बहुत ज़्यादा लोगों को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार इस तरह की सिचुएशन बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ पुरानी बीमारियां, यानी जिन लोगों को बहुत अच्छे से खांसी होती है, काली खांसी होती है, बलगम होता है या दमा की शिकायत होती है, तो उनको ये अलामात आस्ता आस्ता सर्दी में तेज होना शुरू हो जाती हैं। ऐसी तमाम सिचुएशन के लिए डॉक्टर रेक्वेज का जो नंबर 9 है, ये क्या क्या काम करता है, किन मेडिसिन का ये मजमूआ है और फिर इसकी क्या अलामात होती हैं और फिर आपने इसको कैसे यूज़ करना है, कहाँ से आपको मिलेगा, इस वीडियो में इंशाल्लाह अपने दोस्तों को बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अगेन वेलकम दोस्तों, तमाम दोस्तों को हसन होम्योपैथिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल की तरफ से बहुत बहुत वेलकम। तमाम दोस्तों के लिए दुआ भी है कि अल्लाह ताला सबको सेहत कामला आजिला अता करे। दोस्तों, आज इस मेडिसिन के बारे में अपने दोस्तों को बताने जा रहा हूँ। डॉक्टर रेक्वेज का नंबर 9 बहुत सारी खांसी की बेशुमार अलामात के लिए ये इस्तेमाल होने वाली मेडिसिन है और सर्दियों में ये मेडिसिन अक्सर शार्ट भी हो जाती है। बहुत सारे लोग इसको इस्तेमाल करते हैं और बहुत सारे लोगों को इस्तेमाल करवाने के बाद बहुत अच्छे रिजल्ट भी मिलते हैं। सबसे पहले मैं अपने दोस्तों को बताने जा रहा हूँ कि आपने इसको किन किन अलामात का यूज़ करना है। सबसे पहले वो तमाम दोस्त जिनको फेफड़ों की बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन होती है, फेफड़ों की नालियों की सोजिश होती है और इसके साथ साथ हल्क और नखरे की सोजिश होती है, हवाई नालियों की सोजिश होती है और इसकी वजह से खांसी बहुत ज़्यादा हो जाती है और साथ ही साथ बुखार भी बहुत ज़्यादा होता है और इसके साथ साथ बलगम बहुत ज़्यादा खारिज होता है और कभी कभी खुश्क खांसी भी हो जाती है, दमा की शिकायत अक्सर बढ़ने लगती है। तो ऐसी तमाम अलामात में डॉक्टर रेक्वेज नंबर 9 आप अपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इस दवा में मुख्तलिफ दर्जे की तासीर रखने वाली रोगनी अज्जा बहुत ज़्यादा मिकदार में शामिल होते हैं और ख़ास तौर पर हवाई नालियों के लिए बहुत ही बेहतर असर रखते हैं। ये दवा आपको बहुत ज़्यादा सुकून देती है, बलगम को आसानी से निकालने में मदद देती है और जरासीम की वजह से होने वाली सोजिश को दूर करती है और इस ऐसे तमाम जरासीमी असरात को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने में बड़ी मावन है। ये बहुत ही बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन है डॉक्टर रेक्वेज का नंबर 9। पिछली वीडियो में मैंने अपने दोस्तों को बताया था डॉक्टर रेक्वेज नंबर 8 जो है जर्ट्यूसिन एक सिरप है और ये वाली जो है ये ड्रॉप फॉर्म में है, वो सिरप फॉर्म में थी। इसमें 1 से 2 मेडिसिन ज़्यादा पड़ी हुई हैं और उसमें 1 से 2 मेडिसिन कम पड़ी हुई हैं, लेकिन ये दोनों ही मेडिसिन सेम टाइप की अलामात के लिए यूज होती हैं। उस मेडिसिन में जितनी भी मेडिसिन शामिल थी वो सारी की सारी मेडिसिन डॉक्टर रेक्वेज नंबर 9 में शामिल हैं और डॉक्टर रेक्वेज का नंबर 9 है। इसमें एक मेडिसिन जो शामिल है वो इस जो डॉक्टर रेक्वेज नंबर का जो 8 नंबर था वो उसमें शामिल नहीं थी। वो कौन सी मेडिसिन है? वो है थाइमस वेल्ग्रिस। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि थाइमस वेल्ग्रिस कहती क्या है। वो तमाम लोग जिनको बहुत ज़्यादा पुरानी खांसी है, पुराना नज़ला है और कभी खुश्क खांसी हो जाती है, कभी बलगम वाली हो जाती है, ऐसे तमाम अफराद के लिए थाइमस वेल्ग्रिस बहुत बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन है और गले की खराश को ख़त्म करने के लिए बहुत मुफीद होती है। क्योंकि अक्सर आपने देखा होगा जब आपको गले में खराश होती है, जब आप सांस लेते हैं तो वो खराश बढ़ जाती है, बार बार आपको खांसी होती है, हवा लगती है, ठंडा गर्म लगता है तो आपको खांसी होना शुरू हो जाती है। ऐसी सिचुएशन के लिए थाइमस वेल्ग्रिस जो मेडिसिन है वो इसमें शामिल है और बाकी सारी की सारी मेडिसिन इसमें जो डॉक्टर रेक्वेज नंबर 8 में शामिल है वो सारी इसमें शामिल है, जिसमें ब्रायोनिया है, ड्रूसरा है, एपिकाक है, बेलाडूना है, स्पुंजिया है, काकस कैक्टाई है। ये सारी मेडिसिन इसमें
شامل ہیں، اور وہ ڈیٹیل میں میں نے ڈاکٹر زیپی نمبر 8 والی جو ویڈیو ہے اس میں نے بتا دیا تھا۔ یہ ساری میڈیسن بہت ہی بہترین ہومیوپیتھک میڈیسن ہے، اور ایسی تمام علامات کو جو میں نے آپ کو بتائی ہیں اس کو ٹھیک کرنے میں بہت ہی اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ اگر آپ میں سے بھی کسی کو یہ پرابلم ہے تو آپ نے اس میڈیسن کو اپنے ڈاکٹر کے ہدایت کے مطابق ضرور استعمال کرنا ہے، اور ضرور اس کو آپ استعمال کریں۔ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ود ان 1 یا 2 ویک آپ بہت بہتر ہوتے جائیں گے، اور پھر اس میڈیسن کو آپ نے آہستہ آہستہ اس کی خوراک جو ہے وہ کم کرنی ہے۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ اگر کالی کھانسی ہو، شروع میں کم وقتوں سے آپ نے دوا لینی ہے، اور ہر 1 گھنٹے بعد آپ نے 10 سے 15 ڈراپس 1 سے 2 ٹیبل اسپون پانی میں ڈال کر لینے ہیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو آرام آنا شروع ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ دوا کے استعمال کے دوران اگر 1 سے 2 دن میں مرض کی شدت میں کمی ہو جائے اور کھانسی کا دورہ آہستہ آہستہ کم ہو جائے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، 2 سے 3 گھنٹے کا وقفہ دے دینا ہے۔ 2 سے 3 گھنٹے کے وقفے کے بعد آپ نے اس میڈیسن کو استعمال کرنا ہے۔ کالی کھانسی سے فائدہ ہونے کے بعد اگر خراش باقی رہے تو اس کے لیے دن میں 4 سے 6 مرتبہ آپ نے 10 سے 15 ڈراپس استعمال کرنے ہیں۔ یہ بہت ہی بہترین ہومیوپیتھک میڈیسن ہے۔ چھوٹے بچوں کو اگر آپ نے دینی ہو تو اس کی خوراک آپ نے آدھی کر دینی ہے۔ فلو کی حالت میں اس دوا کے ساتھ آپ آر نمبر 6 بھی یوز کر سکتے ہیں۔ بہت ہی لاجواب ہومیوپیتھک میڈیسن ہے۔ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے ضرور استعمال کریں، سیلف میڈیکیشن سے مکمل طور پر پرہیز کریں۔ انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا، اور امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو تمام دوستوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا امین ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔